हाय गाइस, कैसे हो? टाइम हो रहा है 2:35। और देखो, कानपुर में बारिश हो रही थी, फिलहाल तो अभी बंद है। और आप लोग के यहाँ हो रही है कि नहीं, कमेंट करके बताना। और फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? देखो फ्रेंड, कितनी बारिश हो रही थी, अभी पानी भरा हुआ है। आप लोगों के यहाँ हो रही है कि नहीं, कमेंट करके बताना। ओके फ्रेंड, बाय। मिलते हैं अगले ब्लॉग में। आप लोग सपोर्ट करना, ऐसे कमेंट करना, सपोर्ट बनाए रखो आप लोग प्लीज़। ओके बाय।